आप सभी का स्वागत है रवि जॉन फार्मिंग लीडर में। मैं रवि त्यागी, आपका होस्ट एंड दोस्त। मेरे सभी बुजुर्ग और किसान साथियों को मेरा राम राम। तो साथियों, आज हम अजमेर के बबाईचा गांव आए हुए हैं, जहां ओम स्रोही गॉड फार्म पे जाएंगे और देखेंगे उनकी पाली हुई अच्छी अच्छी बकरियां। तो चलिए देखते हैं। किसान भाइयों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को जरूर दबाएं। भाई जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे रवि जॉन फार्मिंग लीडर में। पहले तो जो किसान भाई सामने से देख रहे हैं, उन्हें अपना परिचय दें। जी, सबसे पहले तो जो किसान भाई है उनको मेरी तरफ से घनी खंबा। मैं ओम सिरोही गोट फार्म से, अजमेर के बबाईचा गांव से। अच्छा जी। जी, तो आपका जो ये फार्म है, ये मतलब जो है अजमेर के बबाईचा गांव में जी, स्थित है। बबाईचा गांव में स्थित है। ठीक। तो ओम जी, जैसे कि ये आपने गोट फार्म किया है, तो इसकी शुरुआत आपके पहले बुजुर्ग वगैरह करते थे, वो कहाँ से शुरुआत हुई इसकी? जी, अपने बुजुर्ग वगैरह पहले से ही करते थे। ये अच्छा। पीढ़ी दर पीढ़ी का जो ये है चलता आ रहा है। जैसे मेरे दादाजी भी यही काम करते थे और मेरे पिताजी भी, और मैं भी यही काम कर रहा हूँ, मगर पुश्तैनी काम है अपना। जी, जो एशिया की सेकंड नंबर जो मंडी है, देवनार मंडी। अच्छा अच्छा। उसमें हमारे जो दादाजी जो अभी बिक रहे हैं 70,000 60,000 के बकरे, वो उनके टाइम में वो बेच चुके थे। अच्छा, तो इतना नाम था। इतना नाम था हाँ, दादाजी तो का। लोग वहाँ वो उस टाइम में जो अभी बिक रहे हैं ना 70,000 के, वो जब एशिया की सेकंड नंबर देवनार मंडी में यहाँ से जाते थे तो नाम होता था कि दादाजी ने इतने 60,000 70,000 का बकरे बेचे थे। अच्छा। तो वो बहुत ही उस टाइम में मतलब इतना पाल के उनको और बेचा करते थे। तो अब जो हम तो दादाजी का मतलब इतना बड़ा नाम था और नाम इतना था वो था। एरिया में कि भाई उनका लोग ये चाहते थे कि देखने के लिए कि हाईवेस्ट कितना निकले, तो उनके बकरों का वेट करते थे कि इनका कितना क्या बिके। तो सबसे पूरे एरिया में राजस्थान के में वो हाईवेस्ट बकरा उस टाइम निकाल देते थे, जो हम अब भी पाल नहीं सकते उनके टाइम का। अच्छा अच्छा अच्छा। तो जी फिर मतलब उनको देख के फिर आपने कैसे शुरू किया? जी, देखो हमने पढ़ाई वगैरह तो की है, और ये उस टाइम बेरोजगार, ये नौकरी तो मिली नहीं। तो हमने ये सोचा कि भाई जो दादाजी का इतना नाम था जी। तो उसी नाम को लेकर हम भी उनके ही जैसे काम को आगे बढ़ाएं, और उसी काम को हमने जैसे आगे बढ़ाने के लिए वापस जैसे ये फार्मिंग में धीरे धीरे ये बदल दिया हमने। अच्छा, मतलब फिर आपने जो इसी काम को जो जी। पालना और मतलब पालना। करना, आगे ब्रीड को बढ़ाना, ये सभी काम। जी। तो क्या ओम जी, आपने इस चीज के लिए कहीं से ट्रेनिंग वगैरह ली? जी, ट्रेनिंग वगैरह जैसे हमारे दादाजी वगैरह थे, तो उनके सामने तो देखो मैं बताऊं, डॉक्टर भी फेल थे। वो तो अपना जो यहाँ का रेगुलेटरी वाला जो वो लेते इस्तेमाल काम में। हाँ, मतलब जो मतलब प्राकृतिक जो चीजें हैं। प्राकृतिक चीज है वो वाली काम में, जैसे दस्त वगैरह हो जाती तो वो चाय की पत्ती से उनकी दस्त ठीक कर देते थे। इतना अच्छा। उनको नॉलेज था। अच्छा अच्छा। चाय की पत्ती देके उसमें पता नहीं वो क्या, और जो प्राकृतिक है जड़ी बूटियां उनसे, वगैरह डालते उनके टाइम में ना इतने वो था इनका डॉक्टर वगैरह का, तो वो अपना सारा प्राकृतिक इलाज ही चलते थे। तो वो चीजें ही आपने उनसे हाँ, सीखी हैं? वो हमने सीखी है। अच्छा अच्छा। जैसे जैसे बकरी को खांसी वगैरह हो जाती है, तो खांसने पे वो मतलब उनका हल्दी का जो जुगाड़ था बहुत फेमस था, तो वो भी वो बकरी को दे के बहुत अच्छे से मतलब वो करते थे। डॉक्टर भी हमारे जो उनको पूछने के लिए आते थे कि भाई हम क्या दें उनको। अच्छा उस टाइम में। तो ओम जी, जैसे कि अब आपने फार्म कर रखा है, मैं देख रहा हूँ मेरे पीछे जो है जी आपका जो पूरा शेड बना हुआ है, इतना लंबा चौड़ा, और उसमें जो है कई तरह की बकरियां हैं। जी जी। तो आप कौन कौन सी नस्ल की बकरियां रखते हैं? देखो जी, हम जो सबसे बेस्ट होती है वैसे तो राजस्थान की ऑल ओवर ब्रीड हम रखते हैं जी। बाकी जो फेमस है सिरोही नस्ल, यहाँ की जो यहाँ जगह की फेमस है, अजमेर के जो है वो सिरोही नस्ल फेमस है। जो हमारे दादाजी भी उनको पालते थे। जी। अब क्या हो गया कि जैसे हमारा थोड़ा बड़ा, तो हम ऑल ओवर जो राजस्थान की ब्रीड है वो सारी हम पालने लग गए। अच्छा, मतलब वो थोड़ा भाई जिस चीज की डिमांड है, हाँ, उसी हिसाब से डिमांड आपने के उसे सब अनुसार
इकट्ठी सब गिट्टी की। जैसे उसमें बेस्ट आ जाता है, जैसे सिरोही नस्ल बेस्ट है ये। उसके बाद जैसे मेरे पास मैं दिखाऊंगा आपको, तोतापुरी नस्ल है, सोजत है जो सोजत की नस्ल है। ऐसे करके जैसे बहुत सारी जैसे नस्ल है। हम तो जैसे बहुत सारी नस्ल में काम करते हैं। बीटल जैसे पंजाब की हो गई, स्टेट लेवल का हम काम करने लग गए। लेकिन हमारे दादाजी का और जो यहाँ की फेमस नस्ल है वो सिरोही नस्ल है। अच्छा, वो जो यहाँ की है वो फेमस नस्ल फेमस सिरोही नस्ल है। मतलब अगर बात की जाए सिरोही की, तो सिरोही यहाँ की मतलब आपके पास टॉप ब्रीड है, मतलब जी, वो जी। मतलब ब्रीड की बात की जाए तो सिरोही की जो टॉप ब्रीड आपके पास है। जी जी। तो ओम जी, जैसे कि आप का पुश्तैनी काम है, जी जी। भाई आपके दादाजी भी कर रहे थे, आपके पापा भी कर रहे हैं, फिर आपने किया, तो आपको तो अच्छा खासा एक्सपीरियंस है। 2-3-4 पीढ़ी को आप देखते चले आ रहे हैं, समझते चले आ रहे हैं। तो जैसे कोई बेरोजगार है या कोई गरीब किसान है, वो इस काम को कैसे स्टार्ट करे? देखो जी, ये काम जैसे गरीबी की बात करें तो बेरोजगार में भी बेरोजगारी था। तो सबसे ये मेरे पिताजी ने बताया मेरे को कि अपन कोई दिक्कत नहीं है, नौकरी नहीं लगी तो अपना ये काम है, ये काम ही करो घर का। अब इससे क्या है कि बेरोजगारी बहुत बढ़ चुकी है। तो अपन जैसे 15 बकरी 20 बकरी भी पाल के इससे अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। जैसे कम लागत में ये बिजनेस अपना स्टार्ट हो जाता है। किसान भाई जो बेरोजगार है उनको जैसे 10-15 बकरी से भी अपन स्टार्टिंग कर सकते हैं। जैसे ज़्यादा अगर इसमें बेरोजगारी वाले वो इनको मतलब अच्छे से कर सकते हैं स्टार्टिंग, उनके कम पैसों में मतलब 10-15 बकरी में भी बहुत अच्छे से जैसे स्टार्टिंग में 10-15 रख के फिर वो ये अपना बढ़ता चले जाएगा। जैसे 15 बकरी से 30 बकरी हो गई, ऐसे धीरे धीरे करके अपना बढ़ता जाएगा। जैसे तो अच्छी कमाई, अच्छा प्रॉफिट, एक अपना खुद का बिजनेस घर का वो ये हो जाएगा। जी। तो ओम जी, जैसे कि कोई छोटा किसान है जी, अगर वो 10 बकरी से अपना काम शुरू करना चाहे तो उसका कितना खर्चा आ जाएगा और उससे जो है साल में कितनी आमदनी हो जाएगी? मैं ये कहना चाहूँगा कि पहले वो जैसे 10 बकरी अपने बजट के अनुसार या 20 बकरी जो खरीदे, तो बजट के अनुसार मैं कम से कम बता रहा हूँ मतलब क्योंकि बेरोजगार व्यक्ति स्टार्ट इसको कर सकता है। तो 10 बकरी अपने आप अमूमन मान के चलो कि 1 लाख रुपए तक उसका हो जाएगा जी। तो 1 लाख रुपए होने के बाद जैसे ही बकरी भी आएगी 6 महीने टू 6 महीने, तो वो आप मान के चलो साल भर में उसकी 10 बकरी की 20 बकरी वो हो जाएगी। 20 बकरी का आप अमाउंट मान के चलो 2 लाख रुपए। तो मैंने ये तो बताया आपको केवल सिंगल बकरी के, क्योंकि ये बकरी 2 बार भी आएगी तो मतलब एक बकरी ने 2 बच्चे दिए तो उसके हिसाब से आपने 20 और बढ़ गई, यानी कि नहीं, सिंगल के हिसाब से बता रहा हूँ। वैसे तो बहुत ज्यादा हो जाती है बकरी, पर वो अब आप सिंगल ही जोड़ो क्योंकि जो एक ही बच्चा लगा रहे हो, एक बच्चा तो वो डबल वाला जो खर्चे में चला जाए, या जैसे एक बकरी एक ही लाए तो वो एक्स्ट्रा अमाउंट उधर छोड़ दो। अपन सिंगली एक बकरी की बात कर रहे हैं, जैसे एक बच्चा लाई तो ही, वैसे तो अमूमन 1 भी लाती है, 2 भी लाती है, 3 बकरी भी ला देती है जी। तो वो अपन मान के चले खर्चे में चला जाए तो लास्ट काट पीट के वो मतलब 30 बकरी तो उनकी बनती है साल की, तो वो 2 लाख रुपए उनको खर्चा वर्चा बचा के सारा अपने एक अमाउंट बन गया उनकी आमदनी। उनकी 10 बकरी बच गई हाँ, और 2 लाख रुपए 2 लाख रुपए की नहीं, जैसे 20 बकरी वो अपने पास एक बकरी तैयार हो गई, तो अब जैसे ही अगला साल बढ़ेगा तो 30 बकरी को लेके बढ़ेगा, तो वो अपन सिंगली जोड़े तो 30 बकरी की, अगले साल से वो 60 बकरी हो गई। अच्छा, तो ऐसे साल टू साल वो बढ़ती जाएगी बढ़ती। तो ओम जी, जैसे कि अब इनके खिलाने पिलाने के जो बात है जी, तो कई बार क्या है कि हर क्षेत्र में, हर जगह, यूपी है, पंजाब है या कि और अदर स्टेट हैं, उनमें हर चीज अलग अलग खाने पीने की चीजें होती हैं। तो बकरी को जो खाने पीने का चारा है वो क्या होना चाहिए? देखो जी, सबसे पहले तो मैं बताऊंगा कि ये अपने जैसे रुत आती है तो रुत के हिसाब से इनका जो है भोजन होता है। मौसम के हिसाब से जैसे अभी चल रहा है तो वो सभी जगह जैसे नीम वगैरह है, अब नीम भी कई तरह के होते हैं, तो वो नीम से इनका काम चलेगा 4 महीने सर्दी नीम है, और थोड़ा बहुत सूखा जो चारा वो डाल दिए अपन ने, तो नीम वगैरह तो 150 रुपये में जो है वो पेड़ मिल ही जाता है, और बाकी जो पत्ते वगैरह है वो अपन डाल सकते हैं इनको। और फिर अब जो गर्मियों का मौसम आ गया तो देसी बबूल है, जैसे बबूल वगैरह है, तो वो अपन खिला के इनको काम चला सकते हैं। इससे ज़्यादा वो नहीं है कि अपन को इनको दाना वगैरह वो एक्स्ट्रा वो ना खर्च करके, मतलब इनका खुश इन्हीं में ये रहती है। अगर मान लीजिए जैसे किसी के पास चराने के लिए जगह हो अच्छी,
जी, तो वो सबसे बेस्ट है। जैसे उनको हरा चारा भी मिल जाएगा और वो अमाउंट भी उनको खर्च नहीं करना पड़ेगा। जैसे पहाड़ी का वो जो क्षेत्र है तो वहाँ अपन 4 महीने जैसे मौसम के आए बारिश के, तो वो 4 महीने मतलब बारिश के इनमें कम खर्चे में जब उनको पैसा नहीं लगाना पड़ेगा और कम खर्चे में वो इनको मतलब उसका हो जाएगा, घुमा के चरा के बिना पैसों के जैसे उनको दाना पानी वो मिल जाता है। जी, अब जैसे कि बात आती है कि एक बंद फार्म में रख के जी, बकरी को तैयार करना और एक खुले इन्वायरमेंट में चुगाना, जी। तो इसमें कितना फर्क है? बहुत फ़र्क है जी। जैसे अपन जैसे यहाँ मैं आपको बताऊँ, फार्म बंद वाली है ना, तो वो अपन को पहले वहाँ रखना पड़ेगा अपने महीने भर 15 दिन, जैसे वो शेड हो जाती है। तो वही बकरी शेड वालों को दी जाए। और जो चरने वाली है जिनकी डिमांड होती है कि हमारे पास जगह अवेलेबल है चराने के लिए, तो हम उसे चराने वाली जो जंगल में जाने वाली जो मैंने बात की, उनमें खान पीन का भी बहुत कम खर्चा हो जाता है, क्योंकि अपन शेड में रखेंगे तो बहुत ज़्यादा वो अपन का वो खर्चा आ जाता है। और एक जो बकरी यहाँ बाहर चरने वाली को अपन एक साथ जैसे बंद कर दे तो वो मतलब उसको सूट नहीं करेगा, मतलब वो बहुत थोड़ी डिप्रेशन में आ जाएगी और वो खुश नहीं रहती है बकरी। जैसे खुले आदमी को अपन जैसे बंद रखे तो वो उसको मजा नहीं आएगा। उसी तरह चरने वाली बकरी अगले को पूछो कि तुम्हारे मतलब आपकी जगह है अवेलेबल तो हम आपको चरने वाली बकरी देंगे, और अगर आपके फार्मिंग की है तो आपको हम फार्मिंग में जैसे ये है तो उसको वही बकरी दी जाए, ताकि फार्मर को अपन के उनको नुकसान नहीं हो किसी तरह का। होता क्या है कि अपन जो उसको पूछेंगे नहीं तो चरने वाली बकरी उसकी जगह है तो उसको अपन फार्मिंग वाली दे दी। अब फार्मिंग में सेट हुई बकरी चरने जाएगी तो वो वैसे ही बीमार हो जाती है, और चरने वाली को अपन फार्मिंग में वो वहाँ दे दे तो वो बहुत सारा दिक्कत हो जाती है। तो अगले को अपन को पूछना चाहिए, उसको जो भी कस्टमर है ग्राहक है कि आपको कौन सी बकरी चाहिए, तो उसके अनुसार चरने की जगह है तो अपन चरने वाले को चरने वाली ही बकरी दे, जंगल में जो चरने जाती है वो। और जो फार्मिंग में रखने वाली है तो जैसे ये अभी मेरे पास अवेलेबल है वो अपन उनको दे, तो वो उनको अलाइनमेंट सूट करने में बहुत मजा आ जाएगा और एक बकरी गिरेगी नहीं तो वो हालत गिरेगी, और जैसे ही गिरेगी रख रखाव में बहुत गड़बड़ आ जाती है और बकरी बीमार हो जाती है और बहुत बड़ा मतलब नुकसान हो जाता है। तो जैसे ओम जी आपने बताया कि हम मतलब बकरी दें, तो जैसे कि कोई भाई अगर आपसे बकरी या बकरे, कई बार क्या होता है कि बाहर से बकरों की मांग आती है जी, वो आप क्या जो मांग आती है वो अवेलेबल कराते हैं? जी बिल्कुल। तो अगर कोई भाई हमें और आपको बात करते हुए जो सुन रहे हैं जी, अगर वो आपसे कांटेक्ट करना चाहें तो वो किस नंबर पे बात करें आपसे? जी, जो मेरे नंबर है 8058970396, ये मेरे कॉन्टेक्ट नंबर है। और अपन उसको अच्छे से समझाएंगे, पहले उनको पूछेंगे भाई आप कहाँ जो बकरी डाल रहे हो, तो उनको सब उसके जैसे अपना घर जैसा व्यवहार करके, पैसा ही सब कुछ नहीं है देखो, तो मैं उनको अच्छे से बकरी दिलाऊंगा। जो चरने वाली है तो उनके जगह तो वो बकरी उपलब्ध कराऊंगा, अंदर शेड वाली है तो उनको शेड वाली दूंगा ताकि उनको दिक्कत नहीं आए। तो ओम जी आपने जो है इतनी अच्छी जानकारी दी और इतनी अच्छी बातें बताई किसानों के लिए कि वो इस काम से जो है आगे बढ़ सकते हैं, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जी साहब। साथियों, आपने ओम जी से इतनी अच्छी जानकारी ली और इतनी अच्छी बातें जानी। लगता है कि बंदा राजस्थानी है, देखने से, लंबाई से, उससे, और बंदे की बात में भी दम है। अगर उनकी बताई हुई बातें और वो दम अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को ज़रूर दबाएं। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मैं रवि त्यागी, रवि जॉन फार्मिंग लीडर से।